बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद यासिर और आप देख रहे हैं यास टेक एंड टॉयज़। आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे बेन 10 एलियन फोर्स। इसके फंक्शन है जी फॉरवर्ड, बैकवर्ड, टर्न लेफ़्ट, टर्न राइट। इसमें रिमोट कंट्रोल, म्यूज़िक, लाइट और ये ऑल अराउंड घूम सकती है। 360 डिग्री घूमेगी ये। बहुत ही प्यारी, बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी है। तो आप देख सकते हैं बेन 10 एलियन फोर्स। ये एलियन फोर्स नई ये अभी आई है मार्केट में, तो आप इसको देख सकते हैं। तो अभी हम इसको अनबॉक्स करेंगे। ये है हमारी अनबॉक्सिंग की। तो अब हम इसे निकालेंगे जी बॉक्स से निकाल कर मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसी है और ये किस तरह से चलती है। बॉक्स को कर लेंगे ओपन और निकालेंगे हमारी बेन 10 एलियन फोर्स गाड़ी। ये बाहर आ रही है। अभी इसे बाहर निकाल के मैं आपको दिखाता हूँ। ये ले जी, ये डिब्बे से बाहर निकल आई है बेन 10 एलियन फोर्स गाड़ी। इसके साथ हमें मिल जाता है एक अदद रिमोट कंट्रोल। आप देख सकते हैं, रेडी टू रन, चलने के लिए तैयार। इसमें जाएंगे 2 अदद सेल्स। अभी हम इसमें सेल डालेंगे। अभी फिर इसको रखते हैं साइड पर। ये है जी इसका चार्जर को आप देख सकते हैं ये कितने एम्पेयर का है। चार्जर को भी साइड पर रख देते हैं फ़िलहाल। ये है जी हमारी एलियन फोर्स बेन 10 गाड़ी। ये 360 डिग्री घूम सकती है और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की लग रही है। ऑन ऑफ बटन से जैसे इसे मैंने ऑन किया तो इसने अपनी लाइट्स जला दी थी। तो अब हम जो है वो रिमोट में सेल डाल लेते हैं। 2 अदर सेल इसमें डालेंगे। इसको यहाँ से खोल लेते हैं जी। एक और ये दो सेल इसमें डल गए। इसे यहाँ से करेंगे बंद और अब हम इसे कर लेते हैं जी ऑन। यहाँ से हमने कर लिया इसे ऑन। आप देख सकते हैं इसकी लाइट्स जल चुकी हैं। ये देखें, ये जी घूम रही है, आगे पीछे जा रही है। ये देखें, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी, बच्चों का दिल लगाने वाली गाड़ी, बहुत ही प्यारा खिलौना। उम्मीद है आपके बच्चे इसे पसंद करेंगे। तो अभी मैं इसका आपको रिव्यू देता हूँ।